हाथ तो छोड़ उस्ताद, क्या हुआ? अबे क्या हुआ? नजला क्या हुआ उस्ताद? नजला हो गया उस्ताद। हाँ क्या है? उस्ताद नजला हो गया। क्या नजला के क्या कर दिया? उस्ताद माजरत है। साफ कर, नजला सबर साफ कर, सबर साफ कर। उस्ताद नजला है यार। उस्ताद हाथ तो छोड़ उस्ताद, क्या हुआ? अबे क्या हुआ? मोड़ में क्या किया मैंने उस्ताद आपके साथ? क्या चीज कर रहा है? चीच नहीं कर सकता बंदा यार। नहीं कर सकता है। नहीं हाथ तो छोड़ो। अच्छा मजाक है, हाथ तो छोड़ो। फिर ड्रामे कर रहा है। अबे ड्रामे थोड़ी करो और क्या उस्ताद। ये क्या हुआ? क्या कर रहे हैं आप? क्या वॉल्यूम कम हुआ है उस्ताद? क्या हुआ? क्या चलो इधर से, इधर चलो यार। बंदे को नजला तो नहीं होता उस्ताद। अब भाई क्या नहीं आएगा उस्ताद मेरे को। अच्छा तो चप्पल मेरी रखी है, मेरी चप्पल हुए। मेरी क्या हुआ उस्ताद? क्या हुआ? कपड़े क्यों खराब कर रहे हैं? कपड़े खराब कर रहा हूँ? हाँ, ये तरबूज के जूस से कपड़े खराब होते हैं क्या? क्या किया है? इंसानियत है तेरे में। हाँ ना, कपड़े धो के दे रहा हूँ तुम्हारे को मैं, सही नहीं है उस्ताद? भाग भाग नजला है उस्ताद। उस्ताद मजाक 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 पहन रहा हूँ यार। सबर एक मिनट, सबर एक मिनट, आराम से, मिनट। मजाक कर रहा हूँ उस्ताद, मजाक कर रहा हूँ। देखो दरख्त के पीछे देखो लड़का खड़ा हुआ है, उधर तो देखो लड़का खड़ा हुआ। चलो मार रखे हैं नजला यार। एक मारूंगा तेरे। उस्ताद हाथ साफ कर रहा हूँ। तेरे में नहीं है, जा इधर से। जाऊँ किधर जाऊँ? एक मारूंगा तेरे। उधर हाथ दूर कर उस्ताद, अबे उधर हाथ दूर कर। बदमाशी दिखा रहा है। बंदे बुलाऊं मैं? बंदे बुलाऊं? सबर कर। मैं बुलाता हूँ। अबे हाँ अबे मरने वाला है। हाँ ना, मरने वाला हूँ। जा रहा हूँ आप। क्या है, क्या? एक बात बता रहा हूँ, देखो बंदे को तो बुखार नजला वजला। बुखार तो वो खाली है, उधर जगह देख रहे हैं। बैठो तो फिर से क्या बैठो तो उस्ताद, बात तो सुनो मेरी। नजला ऐसी चीज है, नजला ऐसी चीज है, अल्लाह खुदा के दुश्मन को भी ना दे। एक तो मजाक कर रहा हूँ। अच्छा बात कौन सा मजाक लगा यार, मजाक कर रहे हैं।